الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين صدق الله مولانا العظيم قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم قابل سد تکریم معزز بزرگان محترم اور عزیز ساتھیو گزشتہ جمعہ میں نے آپ حضرات کے سامنے ایک مضمون بیان کیا تھا وہ مضمون ایک لمبی حدیث جس کے تحت بات چل رہی تھی وہ یہ کہ شیطان انسان کا سب سے بڑا دشمن ہے اور دشمنی کی وجہ وہ میں گزشتہ عرض کر چکا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو جب پیدا کیا گیا تو فرشتوں اور ابلیس کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کریں فرشتوں نے سجدہ کیا ابلیس نے منع کیا تو سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے اس کو جنت سے نکال دیا گیا تو شیطان نے اس وقت یہ بات ٹھان لی کہ اب میں جس آدم کی وجہ سے جنت سے نکالا گیا ہوں میں اب ان کو ہر وقت اس کوشش میں رکھوں گا کہ وہ راہ حق سیدھے راستے سے بھٹک جائے اور گمراہی والے راستے کی طرف آ جائے تکلیف پہنچانے کی کوشش میں رہے گا اس سلسلے میں علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک لمبی حدیث میں نے آپ حضرات کے سامنے ذکر کیا تھا کہ شیطان جب جنت سے نکلا تو اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے 9 چیزیں مانگی تھی کہ رب میں دنیا میں جا رہا ہوں مجھے 9 چیزوں کی ضرورت ہے اس میں سے 5 چیزیں میں گزشتہ ذکر کر چکا پہلی چیز اس نے مانگی کہ میں دنیا میں جا رہا ہوں میرے لیے رہنے کی جگہ کون سی ہوگی میں کہاں رہ سکتا ہوں تو کہاں حمام بیت الخلا غسل خانے یہ تیری رہنے کی جگہ ہے اس پر کافی تفصیل میں کر چکا اسی لیے رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہمیں بتلایا کہ آپ غسل خانے میں داخل ہو یا پھر بیت الخلا میں داخل ہو اب دعا پڑھ کے داخل ہوا کریں کیونکہ بہت سارے موت کے واقعات غسل خانے میں بھی پیش آئے ہیں کہ وہیں پر شیطان ستاتے ہیں یہ غسل خانے کی بھی دعا ہے باہر پڑھ کے داخل ہونا دوسری بات اس نے یہ مانگی تھی کہ میرے لیے بیٹھک نشستگاہ بیٹھک کون سی چیز ہوگی تو اس وقت یہ بیان کیا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو کہا کہ بازار چوراہے یہ تیری بیٹھنے کی جگہ ہے
तो हमें चाहिए कि बग़ैर ज़रूरत के हम ऐसी जगहों पर न जाया करें, शैतान के शिकार बन सकते हैं। तीसरी चीज़ उसने मांगी थी कि मेरे लिए खाना क्या चीज़ होगी, मैं कौन सी चीज़ खाऊंगा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कहा जो भी बग़ैर बिस्मिल्लाह के खाएगा वो तेरा खाना होगा। इसलिए हमें चाहिए कि बग़ैर बिस्मिल्लाह के अपना खाना शुरू न किया करें। अगर भूल जाएं तो बीच में याद आने पर उस दुआ को पढ़ लिया जाए। नंबर चार उसने कहा मेरे लिए पीने की चीज़ कौन सी होगी। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कहा था कि शराब तेरे लिए पीने की चीज़ है, ये सबसे खबीस तरीन चीज़ है। मैं गुज़स्ता भी अर्ज़ किया कि सारे गुनाहों की जड़ ये शराब से होती है। तो शराब और नशा वाली जितनी भी चीज़ें हैं इससे अपने आप को दूर रखें। नंबर पाँच पर उसने कहा था मेरे लिए कोई आवाज़ मुतय्यन कर दीजिए कि जिससे मैं अपने दिल को बहलाया करूं। तो उस वक्त कहा था कि गाने ये तेरी आवाज़ है, तेरे लिए बेहतरीन चीज़ है। गुज़स्ता इस पर मैं काफ़ी तफसील कर चुका कि जो बंदा गाने का शौकीन होता है, गाने सुनने का या गाने गाने का, निफाक उसके दिल से उठता है। और जब निफाक उठता है तो हक और बातिल की परवाह उसको नहीं होती, वो आदमी बहुत जल्दी गुमराही के रास्ते की तरफ चला जाता है। इसलिए गाने सुनने से एहतियात बहुत लाजमी है। नंबर छः, ये चार चीज़ें बाकी है। छठी चीज़ उसने मांगी मेरे लिए कोई ऐसी चीज़ पढ़ने की चीज़ मुतय्यन कर दीजिए कि जिसको मैं पढ़ा करूँ। अल्लाह तबारक व ताला ने उसको कहा कि अशआर शेर शायरी ये तेरी पढ़ने की चीज़ है। अशआर दो किस्म के होते हैं, एक तो वो अशआर के जिससे किसी की हक रास्ते की तरफ रहबरी और रहनुमाई हो, जिसमें कुरान और हदीस की तर्जमानी हो, तो ये अशआर तो बहुत अच्छे हैं। लेकिन वो अशआर के जिसमें किसी की बुराई बयान की जाए या एक औरत और मर्द के बीच में ऐसे गलत अल्फाज के साथ अशआर बनाए जाएं जिससे गलत जबानी होती हो और ख्वाहिशात वाले अल्फाज जिसमें आते हो, इससे रोका गया। जैसे बहुत सारे डायलॉग ऐसे होते हैं, अशआर ऐसे होते हैं, इससे एहतराज की बहुत ज़रूरत है। जहां ये अशआर शैतान को अपने करीब करते हैं, वैसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो शैतान को अपने से भगाती है। बुखारी शरीफ की रिवायत है कि जब अजान होती है तो शैतान हवा निकालते हुए भाग जाता है, हवा निकालते हुए भाग जाता है। जहां तक अजान की आवाज़ आती है वहां तक शैतान उस वक्त तक पहुंच नहीं सकता। जैसे ही अजान की आवाज़ ख़त्म होती है शैतान फिर आ जाता है, और जैसे ही तकबीर नमाज के लिए इकामत कही जाती है फिर शैतान भाग जाता है, और जैसे कि इकामत की आवाज़ ख़त्म होती है फिर शैतान नमाज में आ जाता है और नमाज में अलग अलग किस्म के ख्यालात डालता है कि तू ये सोच ये सोच ये सोच, इसी सोच में नमाज ख़त्म हो जाती है। इमाम ख़त्म कर देता है नमाज, पीछे वाले अपनी चार रकात दो रकात पढ़ करके ख़त्म हो जाते। इत्तेफाक से कभी इमाम चार के बजाय तीन या पाँच पढ़ा देता है तो फिर पीछे वाले सोचते हैं कि ये क्या हो गया, अरे इमाम ने तो एक मर्तबा भूल की, लेकिन आप लोग रोज़ाना इसी के पीछे पूरी मस्जिद क्या करती थी कि कोई भूल ना निकाल पाया। ये भी तो एक सवाल है कि इसी सोच में खैर के आता है और वसाविस डालता है। इसीलिए उलमा ने लिखा है कि आदमी नमाज में ध्यान पैदा करने के लिए अपने सजदे की जगह पर देखा करें, कियाम की हालत में, रुकू की हालत में अपने पैरों पर देखे, और जलसा और कायदे में अपनी गोद में देखे, और आदमी जब सजदा करे तो अपने नाक के बांसे की तरफ देखे। इसमें कुछ हिकमतें भी लिखी है कि कियाम की हालत में सजदे की जगह पर क्यों देखना, कहाँ के सजदे की जगह बंदा ज़मीन की तरफ देखता है तो उस वक्त ये सोचता है कि इस ज़मीन से मैं पैदा हुआ, इसी ज़मीन की तरफ मुझे जाना है, और जिस अल्लाह के लिए मैं नमाज पढ़ता हूँ उसी अल्लाह के पास मुझे जाना है। ये ध्यान पैदा करने के लिए कि आदमी की तवज्जो नहते। इसी तरह
आदमी रुकू में जाता है तो उसको अंगूठों की तरफ देखने का हुक्म दिया गया, इसलिए कि आदमी की रूह सबसे पहले अपने पैरों और अंगूठों से निकाली जाती है, वहीं से रूह जुदा होती है कि जिस जिस्म के साथ मैं चल रहा हूं, जिस रूह के साथ, ये रूह मेरे जिस्म से सबसे पहले इसी से अलग हो जाएगी। इसी तरह आदमी को गोद में देखने का हुक्म मिला कायदे में कि खाली हाथ दुनिया में आया हूं, खाली हाथ दुनिया से जाना है। और नाक के बासे की तरफ सजदे में देखने का हुक्म मिला कि आदमी को कब्र में जब रख दिया जाता है तो मिट्टी जो सबसे पहले चीज को खाती है वो उसकी नाक को खाती है। ये तवज्जो और ध्यान दिलाने के लिए कि तू पैदा की इसीलिए हुआ है कि अल्लाह के पास तुझे जाना है। खैर, तो उसने अशआर मांगे तो गंदे अशआर, इससे आदमी को एहतराज की जरूरत है। नंबर 7, उसने कहा कि लिखने के लिए मेरे लिए कोई चीज मुतायन कर देनी चाहिए। कहा कि तेरे लिए लिखने की चीज गुदवाना है। आदमी अपने जिस्म पर सुई के जरिए या नोकदार चीज के जरिए गुदवाता है, उसको लिखवाता है, खून निकलता है, फिर उसके जरिए लिखवाते हैं कि ये शैतान की चीज है, आदमी को इससे बचना चाहिए। कभी कोई नाम लिखवाता है या किसी शक्ल को अपने जिस्म पर वो गुदवाता है, इससे एहतियात की जरूरत है अपनी खूबसूरती के लिए। हालांकि इसकी इजाजत नहीं है, ये नहीं कर सकते। बहुत सारी मरतबा हज के अय्याम में या जब हरमैन की जब जियारत होती है तो ऐसे वक्त में कुछ इलाकों के लोग आते हैं, आमतन उनकी दाढ़ी पर या उनके कानों पर ये चीज गुदवाई हुई होती है खूबसूरती पैदा करने के लिए। ये इस्लाम का शिआर और इस्लाम का निशान नहीं है। फिर उस बंदे ने 8वीं चीज मांगी कि मेरे लिए कोई अलग किस्म की बातचीत मुतय्यन कर दी जाए जो मेरे लिए खास हो। कहा झूठ बोलना ये तेरी बातचीत होगी। आजकल सोशल मीडिया का जमाना है, कोई भी हदीस आए या कोई भी बात आई बगैर तहकीक के हम उसको आगे फॉरवर्ड करते रहते हैं, ये झूठ है। हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि आदमी सब कुछ हो सकता है लेकिन आदमी झूठा नहीं हो सकता, इसलिए इस पर भी एहतियात की जरूरत है। बगैर तहकीक के हम हदीस को या कोई भी बात हो, कोई भी न्यूज हो, समाचार हो, इसको आगे फॉरवर्ड करने से बचा करें। अगर हकीकी बात है, जरूरत की है, तो इसको फॉरवर्ड करें, बगैर तहकीक के बातों को आगे न फैलाया करें। हम सब झूठ में शामिल हो सकते हैं। फिर नंबर 9 पर उसने ये चीज मांगी कि मेरे लिए शिकार की चीज कौन सी होगी कि जिसके जरिए मैं शिकार किया करूं। कहा कि औरतें तेरे लिए शिकार की चीज है, इसलिए हुक्म तो ये है कि बगैर पर्दे के औरत बाहर न निकले और बगैर महरम की औरत सफर न करे। अब तो ये चीज आ चुकी है कि बगैर महरम की औरत हज भी कर सकती है। याद रहे, हुकूमत की तरफ से ऐलान ये अलग चीज है, शरीयत इसकी इजाजत नहीं देती। उलमा ने तो फतवा और मसला यहां तक लिखा है कि एक औरत अगर हज उसके ऊपर फर्ज हो चुका, उसके पास प्रॉपर्टी है या उतनी रकम है जिससे बैतुल्लाह का हज कर सकती है, और उसके साथ उसके महरम का खर्चा नहीं है, शोहर का खर्चा नहीं है या अपने बेटे का खर्चा नहीं है, अपने भाई का खर्चा नहीं है, किसी का खर्चा नहीं है, तो औरत के ऊपर से हज साकित हो जाता है जब तक के महरम के पास उसका खर्चा ना आ जाए। वहां तक औरत पर हज भी फर्ज नहीं है, उसको कोई गुनाह नहीं होगा। हालांकि हज के सिलसिले में मसला क्या है, हदीस क्या है कि अगर कोई आदमी पर हज फर्ज हो जाए और वह आदमी बगैर हज किए दुनिया से चला जाए तो वह आदमी कुफ्र की हालत में दुनिया से रुखसत होता है, कि वो चाहे नसरानी होकर के मरे चाहे वो यहूदी होकर के मरे। इस हदीस पर फिर लंबा कलाम है, ये बात नहीं अर्ज करता, लेकिन दाद दपट के लिए बहुत भारी बात है। लेकिन ऐसी औरत जिस औरत के पास कोई ऐसा महरम नहीं है जो उसको हरम ले जा सके, वापस ला सके, तो उस औरत से हज फर्ज भी साकित हो जाता है। फिर कैसे कोई औरत बगैर किसी जरूरत के घर से बाहर निकल सकती है। ये शिकार करता है शैतान मर्दों को, कहता है इससे शिकार करवाने की। और आजकल के लिबास के सिलसिले में मुझे कोई तफसील की जरूरत नहीं है, वह हम सब बखूबी वाकिफ है।
हर एक अपने घर की औरतों का इस तरह ख्याल रखें। आदमी कितनी भी कोशिश करें, अब तो यूं कहते हैं सोशल मीडिया का जमाना है और यूट्यूब वगैरह पर ये बातें आती हैं कि जहां पर खरीदी हुई औरतों को बिठा दिया जाता है और वो औरतों से सवाल किया जाता है कि क्या आप पर्दे में रहना चाहती हैं, कि इससे क्या होता है। कहा कि भाई, वो औरतें जवाब देती हैं कि पर्दे की कोई जरूरत नहीं है, आंखों का पर्दा होना चाहिए, सामने वाले मर्द में आंखों का पर्दा होगा तो हम पर्दा न करें, इसमें कोई कसूर नहीं है। मैं एक शॉर्टकट बात कहता हूँ, लोग उसमें वाहवाह भी करते हैं और मुसलमान भी कहते हैं ये औरत की बात समझने जैसी है, लेकिन एक बात मैं कहता हूँ, तुम जितनी औरतें आज दुनिया में बसती है वो सारी की सारी औरतें अजवाज मुतहरात से अफजल तो नहीं है, और जितने लोग आज दुनिया में है वो सहाबा से अफजल तो नहीं है। तो उन लोगों को कहा गया कि पर्दा करो, और सहाबा का दौर था, सहाबियात का दौर था, उनको कहा गया, क्या उनकी आंखों में ये बात नहीं थी और तुम उनसे ज्यादा सुधरे हुए हो कि आज ये बात कही जाती है कि आंखों में पर्दा होना चाहिए। ये समझने जैसे है, अंधाधुन तकलीद न किया करें कि बस अब तो जमाना आ चुका आंखों का पर्दा, ये हो नहीं सकता, इस बात को समझने की जरूरत है। खुलासा कलाम ये कि ये नौ चीजें दी गई शैतान को, ये नौ की नौ चीजें समझने जैसी है कि आदमी कहाँ पर आकर के शिकार हो सकता है। हदीस में आता है कि रात दिन शैतान इस ख्याल में रहता है कि किसी भी तरह गुमराह कर दिया जाए। रात को जब इंसान सो जाता है तो ऐसे वक्त में शैतान आता है और शैतान आकर के उसके सर की पिछली जानी बुद्धि की तरफ तीन गिरहें, तीन गांठ लगाता है, और तीन गांठें लगा करके जहां पर उसने गांठ लगाई, गिरह लगाई, वहां पर थपकी मारता है और कहता है सो जा, रात बहुत लंबी है, अभी सो जा। लेकिन जब कोई बंदा फजर की नमाज के लिए, तहज्जुद के लिए उठता है, उठ करके वो जिक्र करता है, चाहे वो दुआ पढ़ ले, इस्तिगफार कर ले, कलमा पढ़ ले, कोई भी दुआ कर ले, तो एक गांठ उसकी खोल ली जाती है। चाहे वो फजर के लिए उठे, तहज्जुद के लिए उठे, तो उसकी एक गांठ खुल जाती है। वो वहां से उठ करके वुजू के लिए पहुंचता है तो दूसरी गांठ खोल दी जाती है, और जब वो नमाज के लिए आ जाता है, चाहे फजर की सुन्नतें पढ़े, चाहे तहज्जुद की नमाज पढ़े, तो उसकी तीसरी गांठ खोल दी जाती है। और देखते हैं हम कि आदमी जब सोने के लिए बिस्तर पहुंचता है तो उसके जिस्म में, हदीस में है कि जब वो तीन गांठें शैतान लगा देता है तो जिस्म में सुस्ती आ जाती है, काहिली आ जाती है, उसका बदन ढीला पड़ता है, तो ये उसकी तीन गांठों की वजह है। इसकी वजह से आदमी ये सुस्ती महसूस करता रहता है और यही आलम रहता है। और अगर कोई बंदा फजर कजा कर देता है, उठता नहीं है, तो ये तीनों की तीन गांठें लगी हुई रहती है और फिर पूरा दिन सुस्ती में निकाल देता है। फिर मौल साहब के पास आता है, मौल साहब मेरी रोजी की बंदिश हो चुकी है, इतना काम करता हूँ सुबह से लेकर शाम तक, लेकिन कोई मसला हल नहीं हो पा रहा है, ये दुनिया के हालात कब सुधरेंगे, कितने हालात आएंगे, पहले तेरी तीन गांठें खोलने की तू कोशिश कर, हालात खुद बखुद दुरुस्त हो जाएंगे। फिर कहता है मौल साहब मारू दिमाग भरे ने भरे रे, इतनी दवा करूँ पर कोई असर थटो नहीं, दवा पीऊ इतनी बार हारू लागे, यही शैतानी असरात है कि दिन भर शैतान असरात उसके साथ रहते हैं। अगर कोई फजर की जमात को भी जानबूझ करके छोड़ देता है, जमा नमाज की बात नहीं करता, अदा करता है, लेकिन जमात भी जानबूझ करके छोड़ देता है तो उसके कानों में भी शैतान आकर के पेशाब कर देता है। शैतान पेशाब करता है, उसमें उसके जिस्म में बीमारियां जन्म लेती है। हम कहते हैं ऐसी बीमारी के मैंने MRI करवाया, सारे रिपोर्ट निकलवाए, लेकिन डॉक्टर भी कहते हैं मेरी चीज से कोई समझ में नहीं आता, हो सकता है तुम एक वहम, एक शक में मुब्तला हो, ये चीज निकाल देनी चाहिए, लेकिन मैं अभी क्या करूं। यही वो असरात है जो शैतान, जमात जब खड़ी हो जाती है और वो बंदा नहीं उठता है तो शैतान फिर उसकी कान में पेशाब कर देता है और जहरीले असरात उसके जिस्म में फैलता है। फिर दवाखानों के चक्कर, इधर उधर सब कुछ लग जाता है। अब वो आदमी कहता है कि मुझे राहत नहीं होती, अब क्या करना चाहिए। यही चीज है कि ईशा पढ़ करके सो जा, रात भर तेरी हिफाजत होगी, और फजर की नमाज के लिए उठ जा, तेरे रिस्क का बढ़कर
रिस्क में बरकत का मसला भी तला हल हो जाएगा और तेरी जो जिस्म में थकावट है इसके बजाय देखते हैं कि जो बंदे नमाज पढ़ते हैं दिन भर चुस्त चालाक चलते रहते हैं और जिनकी फजर नहीं होती वो जब अपनी तिजारत पर जाते हैं अपनी मुलाजमत और नौकरी पर जाते हैं वहां पर भी गालियों के साथ दिन भर काम चलता रहता है और समझ में नहीं आता कि दिन कैसे चलता रहता है। ये हालात होते हैं, हम कितने भी इलाज कर लें, घर में झगड़े खत्म करने के लिए कुछ भी कर लें, झगड़े खत्म नहीं हो सकते जब तक के नमाज की पाबंदी अपने घरों में न होनी चाहिए। तो माँ बहनों से भी गुजारिश है, तमाम सुनने वालों से भी गुजारिश है कि किसी भी कीमत पर हमारी ये फजर कजा नहीं होनी चाहिए। सारे मसाइल का हल यही नमाज है और हम दूसरी जगह ढूंढते चले जा रहे हैं, पेट दर्द पेट में हो रहा है और डॉक्टर सर की दवा सर का इलाज करता है, किसी भी तरह ये हल हो नहीं सकता। खाली के कायनात ने ये बात बतलाई है, इसलिए इसमें एहतियात की जरूरत है। नंबर एक और चीज के शैतान बहुत सारी जगहों पर हलाकत में इंसान को डालने की फिक्र करता है के मगरिब के वक्त में नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरज जब गुरुब हो जाता है तो उसके फौरन बाद गुरुब होते वक्त अपने बच्चों को अपनी औरतों को अपने घरों के अंदर कर लिया जाए, रास्तों पर न रखा जाए, दरवाजे लॉक कर दिए जाए, बंद कर दिया जाए, दरवाजे बंद होने चाहिए, या रास्ते में चलने वाले हो औरतें हामिला औरतें और छोटे बच्चे उनको घर के अंदर कर लिया जाए, शैतानी हरकतों में वो आ सकते हैं, हदीस शरीफ के अल्फाज है। इसलिए ऐसे वक्त में बच्चे घर में आ जाने चाहिए, कमरों में आ जाने चाहिए, औरतें घरों के अंदर चली जानी चाहिए, हामिला औरतें खास तौर पे घर के अंदर चली जानी चाहिए। शैतान वसाविस डालता है और छेड़ता रहता है, इसीलिए जब भी बच्चा पैदा होता है तो सबसे पहली बात लिखी है कि बच्चे के एक कान में अजान और दूसरे कान में इकामत कहनी है। इसमें दो हिकमतें लिखी है कि इस अजान और इकामत में क्या है, तो कि पहली हिकमत ये है कि जैसे ही बच्चा पैदा होता है शैतान आकर के उसको छेड़ता है, बच्चा रोता है बहुत छेड़ता है, लेकिन अजान की आवाज जैसे ही शुरू होती है तो शैतान भाग जाता है। और इकामत कहते हैं तो बस एक ये हिकमत है। और दूसरी हिकमत ये है कि सबसे पहले आवाज जो कानों में जावे वो अल्लाह का कलाम उसके कानों में जाना चाहिए ताकि उसके ईमान की हिफाजत और बका रह सके। ये दो हिकमतों की बुनियाद पर मुसलमान बच्चों को ये तालीम दी गई कि पैदा होते ही ये काम करना चाहिए। आखिरी बात पर मैं अपनी बात खत्म कर दूं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो बंदा फजर की नमाज के बाद दो काम कर ले दिन भर शैतान के वसाविस से महफूज रहता है। एक काम तो आयतुल कुर्सी पढ़ने की है और एक काम सूरह मोमिन की इब्तिदाई आयतें हैं, हामीम तंजीलुल किताब मिनल्लाहिल अज़ीज़िल अलीम ग़ाफ़िरिल ज़म्बि वक़ाबिलित तौब शदीदिल इक़ाबि ज़िल तौल ला इलाहा इल्लहु इलैहिल मसीह। ये याद कर लेना, सूरह मोमिन की इब्तिदाई आयतें हैं, इतना पढ़ लेने का है। फजर की नमाज के बाद बंदा पढ़ लेता है, शाम तक शैतान से महफूज रहता है, शाम के वक्त पढ़ लेता है आदमी, फजर तक इन शैतानी वसाविस से ये बंदा महफूज रहता है। हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुझे खजांची बनाया था कि मैं जकात का जो माल आता था उसकी हिफाजत के लिए मुझे मुतय्यन कर दिया, गल्ला अनाज माल पैसे सब कुछ तुझे संभालने का है। एक मरतबा ये माल संभाल करके मैं था अपने घर पर तो अचानक एक आदमी आया और आकर के अनाज में से एक मुट्ठी उसने उठाई, मैंने उसका हाथ पकड़ लिया कि चोरी करता है, तो कहा मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले जाऊंगा, तो कहा कि मुझे माफ कर दे, मैं तो एक गरीब बंदा हूँ, मेरे बच्चे हैं भूखे हैं, इस वजह से मैं चोरी करने आया, मुझे उस पर रहम आया, मैंने उसको छोड़ दिया। सुबह नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मजलिस में पहुंचा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया, अबू हुरैरा रात को कैदी का क्या हुआ, तुम्हारे कैदी का क्या हुआ? कहा के वो कैदी को तो रहम आया तो मैंने छोड़ दिया। कहा आज वो झूठा आदमी था, आज फिर आएगा, आज देखना। फिर दूसरे दिन हजरत अबू बकर हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु देखे कि हुजूर ने फरमाया आज फिर कैदी आने वाला है, तो फिर दूसरे दिन भी उसने मुट्ठी ली, हजरत अबू हुरैरा ने इसको पकड़ लिया,
कहाँ के क्या है, कहाँ के मैं बहुत भूखा हूँ, कहाँ के तू झूठा है, कहाँ के मैं माफी मांगता हूँ, अब कभी नहीं आऊंगा, फिर छोड़ दिया। हुजूर ने पूछा तेरे कैदी का क्या हुआ अबू हुरैरा, कहा कि मैंने तो रहम आया था उसको छोड़ दिया। कहा फिर आज तेरा कैदी आएगा। फिर तीसरे दिन वो कैदी आया, फिर उसने देखा कि चोरी कर रहा। हुजूर ने फिर अबू हुरैरा ने उसको पकड़ा कि तू झूठा है, अब मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा, अब तो मैं हुजूर के पास ले जा करके रहूंगा। कहा कि ए अबू हुरैरा, अगर आप मुझे छोड़ दें तो मैं एक चीज बतलाऊं जिस चीज के जरिए शैतान से तुम्हारी हिफाजत हो जाएगी। कहा के चल बतला। कहा के रात को आयतुल कुर्सी पढ़ करके सो जाया कर, शैतान से तेरी हिफाजत हो जाएगी, तेरे घरवालों की हिफाजत हो जाएगी। कहा के ठीक है, छोड़ दिया उसको। सुबह में हुजूर ने पूछा तेरे कैदी का क्या हुआ। कहा के हुजूर वो तो आया था लेकिन उसने एक बात बतलाई तो मैंने उसको छोड़ दिया। कहा के वो शैतान इबलीस था, वो आदमी तो झूठा था लेकिन उसने जो बात बतलाई आयतुल कुर्सी की, ये बात सच्ची है। जो भी बंदा आयतुल कुर्सी रात को पढ़ लेता है, रात भर शैतान से उसकी हिफाजत हो जाया करती है। इसलिए शैतान से असरात से बचने के लिए हमें जरूरी है, जितनी चीजें मैंने गिनवाई इस पर आदमी को एहतियात से। इसलिए हुजूर ने फरमाया कि हमारे घरों में रात के वक्त में कोई बर्तन सीधा नहीं होना चाहिए, उसके ऊपर ढक्कन वगैरह डाल देना चाहिए, उसको ढक देना चाहिए, कोई बर्तन खुला नहीं रखना चाहिए, इसलिए कि शैतान उसमें असरात करता है। ऐसी बहुत सारी चीजें हैं, इससे एहतियात की जरूरत है। अल्लाह तबारक व ताला हमें इससे बचने की तौफीक अता फरमाए। और हर वक्त जिक्रुल्ला में बंदा जब जब भी जिक्रुल्ला में रहता है शैतान भागता रहता है। यूं भी हम घूमते फिरते रहते हैं तो कम से कम जबान पर अल्लाह अल्लाह दुरूद शरीफ इस्तिगफार ये तस्बीहात होनी चाहिए, ताकि शैतान हमारा जो अजली दुश्मन है, हमेशा का दुश्मन है, वो कहीं हमें अपने ईमान से न भटका दें। इसलिए हमें जिक्रुल्लाह के साथ अपनी जिंदगी को वाबस्ता करना चाहिए। जितने जिक्रुल्लाह के साथ रहेंगे, अल्लाह से करीब रहेंगे, मस्जिद से करीब रहेंगे, नेकियों के करीब रहेंगे, जितने उससे दूर भागेंगे दुनियावी वसाविस और ख्यालात में मुब्तला होते चले जाएंगे। अल्लाह तबारक व ताला इन बातों पर हमें अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाएं।